लेकिन कबीर साहब कहते हैं जब पाहन फोर गंग एक निकली, पाहन कहते हैं पत्थर को, पाहन फोर गंग एक निकली 34 पानी पानी। पत्थर की चट्टान को फोड़ करके एक गंगा निकली। उस गंगा से इतना पानी प्रवाहित हुआ है कि चारों तरफ पानी ही पानी भर गया। तो कितना पानी हो गया कि उसमें 2 पहाड़ डूब गए। ते ही पानी 2 पर्वत बूढ़े, बूढ़े माने डूब जाना। उस पत्थर की चट्टान को तोड़कर जो गंगा प्रवाहित हुई उसमें इतना जल निकला जिसमें 2 पहाड़ डूब गए। कमाल है। वो छोटे छोटे पहाड़ होंगे, कैसे डूब गए? पहाड़ छोटा हो बड़ा हो इसका कोई नाप जोख नहीं है। पहाड़ था, डूब गया। गंगा जी से इतना पानी निकला। दरिया लहर समानी, और मजा इस बात का है समुद्र जो है वो लहरों में समा गया। ये भी एक आश्चर्यजनक बात हो गई। दरिया माने समुद्र होता है, और समुद्र में जो लहरें उठती हैं, जिसने समुद्र देखा होगा, नहीं भी देखा है तो फोटो में देखा है आपने लहरें उठते हुए। आजकल तो सुविधा है, समुद्र तक जाने की ज़रूरत भी नहीं है, और समुद्र का करिश्मा देख सकते हो आप। फ़ोटो में देख लो, वीडियो में देख लो, मोबाइल में सर्च कर दो, बस इतना ही बोल दो कि समुद्र दिखाओ, समुद्र दिखा देगा वो मोबाइल में। लेकिन उसमें 2 वो लहर समाने के बजाय उसमें एक तिनका भी नहीं डूबने वाला है, क्योंकि वो फ़ोटो है केवल। फ़ोटो जो गाय का फ़ोटो है ना, वो दूध नहीं दे सकता। ये जो हमारे पीछे मयूर बैठे हैं, देखो आप स्क्रीन में देखो, टीवी में, ये 4 मयूर हैं। लेकिन ये मयूर सुंदरता बढ़ा रहे हैं। ये हमें काटेंगे थोड़े, नहीं, फोटो में है ये तो वास्तव में आ जाए तो फिर हमें भागना पड़ेगा या उससे भगाना पड़ेगा। दरिया लहर समानी, समुद्र लहरों में समा गया। ये रूपक अलंकार है, रूपक अलंकार है। इसका अर्थ मैं बताता हूँ। क्या है अर्थ? पाहन फोर गंग एक निकली। एक पत्थर की चट्टान को फोड़ करके गंगा जी निकली। पत्थर की चट्टान कौन है? तुम्हारी अज्ञानता की चट्टान ही पत्थर की चट्टान है। अज्ञानता की चट्टान को तोड़ करके ज्ञान की गंगा प्रवाहित हुई। फिर उस ज्ञान की गंगा जब प्रवाहित हुई तो इतना ज्ञान जल भर गया जिंदगी के धरातल पर, ज्ञान ही ज्ञान हो गया सब, कि उस ज्ञान में 2 पहाड़ डूब गए। एक तो मोह का पहाड़ और दूसरे अहंकार का पहाड़। कौन सा? दूसरा अहंकार का पहाड़। कौन पहाड़? अहंकार का पहाड़। नंबर 1 मोह का पहाड़। कोई को नींद आ रही क्या? स्क्रीन में दिख रहा कोई सो रहा क्या? नहीं नहीं, सोया कोई नहीं। पहाड़ डूब गए इसलिए उसने आंखें बंद कर लिया कि हम भी डूबे तो आंखों में पानी न भरे। ये मोह, मोह को कबीर ने पहाड़ बताया है, सांकेतिक भाषा में इशारा दिया है, और अभिमान को पहाड़ बताया है। ये दोनों पहाड़ हैं, और दोनों पहाड़ों से ये जीव जिंदगी भर टकराता रहता है, चकनाचूर होता रहता है, मोह में और अभिमान में, ममता और अहंता।
कबीर कहते हैं अज्ञान की चट्टान को तोड़ करके ज्ञान की गंगा प्रवाहित हुई तो जीवन में सब ज्ञान ही ज्ञान भर गया, जिसमें दो पहाड़ मोह और अभिमान के पहाड़ डूब गए, यानी मोह और अभिमान खत्म हो गया। जब मनुष्य को ज्ञान हो जाता है ना, तो फिर वो कहीं मोह भी नहीं करता है, न ममता करता है, न आसक्त होता है और न तो अभिमान करता है। आप देखिए रतन टाटा में कितनी नम्रता है। रतन टाटा का नाम सुना, बहुत विनम्र व्यक्ति है, क्योंकि रतन टाटा को भी ज्ञान है। ऐसा नहीं कि धनवान को ज्ञान नहीं होता है। ज्ञान का रिश्ता धनवान से और धनहीन से नहीं है। धनवान लोग भी खूब सत्संग सुनते हैं, ज्ञान है, और जिसको ज्ञान नहीं है वो इस संसार में दुखी भी है, बहुत दुखी रहता है। जिसको जगत का ज्ञान हो गया, आत्मज्ञान हो गया, जन्म मृत्यु का ज्ञान हो गया, संस्कार कर्म भाग्य का ज्ञान हो गया, भक्ति का ज्ञान हो गया, वो व्यक्ति दुख से उबर जाता है। अन्यथा आदमी बहुत दुखी रहता है। अमीरों को भी ज्ञान की ज़रूरत है और गरीबों को भी ज्ञान की ज़रूरत है। मनुष्य मात्र को ज्ञान की आवश्यकता है। ज्ञान के बिना तुम दुखी रहोगे, बहुत परेशान रहोगे, और ज्ञान जब हो जाएगा तो वही घर रहेगा, उसी में तुम खुश रहोगे। वही परिवार है, उसी में चिंता छूट गई। वही लोग हैं, निश्चिंत हो गए तुम। वही पेड़ पौधे हैं, बहुत खुश रहने लगे उनके साथ में। अज्ञान की दशा में जिसकी जिंदगी गुजरती है, उसको बाग बगीचे फूल फुलवारी पेड़ पौधों बिल्डिंग भवन राजमहल ताजमहल गाड़ी घोड़ा का भी सुख एहसास नहीं होता है। जिसको ज्ञान नहीं, अज्ञान में भटक रहा है, माया मोह में डूबा हुआ है, अभिमान में टकरा रहा है, उसको सुख नहीं मिल सकता है। अभिमान और मोह ये दोनों के नॉर्मल होते ही सुख का जन्म होता है। ये अहंकार भी सुख का नाश करता है, ये मोह सुख को नष्ट करता है। इसलिए चुपके से मोह हटाइए, चुपके से, किसी को मत बताइए, अंदर से खींच लो। मोह एक म्यान है और तुम उसके भीतर रखे हुए तलवार हो। मोह की म्यान से अपनी जिंदगी की तलवार खींच लो, चुपके से बाहर कर लो, और फिर वो तलवार जिधर चलाओगे सब काटती चली जाएगी। और म्यान के अंदर तलवार रखी है, कुछ कटने वाला नहीं है, तुम म्यान मार रहे हो। चुपके से खींचो अपने आप को, ममता से ऊपर उठो, प्रेम में डूब जाओ। तू प्रेम का सागर है, तू प्रेम का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तू प्रेम का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तू प्रेम का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, लौटा जो दिया तूने, लौटा जो दिया तूने, चले जाएंगे जहाँ से हम, तू ज्ञान का सागर है। गुरु तू ज्ञान का सागर, कृपा का सागर, भक्ति का सागर, प्रेम का सागर। तेरे बूंद
बूंद के प्यासे हम लौटा जो दिया तूने, लौटा जो दिया तूने। चले जाएंगे जहाँ से हम, तू प्यार का सागर है, तू ज्ञान का सागर है, तू भक्ति का सागर है। घायल मन का पागल पंछी उड़ने को बेकरार, हंस कर गाइए, घायल जैसे मत गाइए। उड़ने को बेकरार, जो घायल हो घायल है, अपन न घायल है न पायल है। आँख है धुंधली, मुस्कुरा कर, जाना है आँख धुंधली है, उसकी है हमारी नहीं। जाना है सागर पार, अब तू ही से समझा। बहुत सुंदर, वाह। अब तू ही से समझा, राह भूले थे कहाँ से हम, तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है। तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तू प्यार का सागर है, तू ज्ञान का सागर है, तू भक्ति का सागर है। बहुत सुंदर, और गाइए और गाइए, पूरा हो जाए। इधर जिंदगी झूम के गाए, उधर है मौत खड़ी, उधर है मौत खड़ी। कौन क्या जाने कहाँ है सीमा, उलझन आन पड़ी, उलझन आन पड़ी। कानों में जरा कह दे, बोलिए बोलिए, कानों में जरा कह दे कि आए कौन दिशा से हम, तू प्यार का सागर है। भाव से गाइए, भाव का सागर। वाह प्रेमदास, तेरी एक बूंद के प्यासे सत्कार हम, तू ज्ञान का सागर है, तू भक्ति का सागर है। तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, लौटा जो दिया तूने। चले जाएंगे जहाँ से हम, तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है। तेरी एक बूंद के प्यासे हम, लौटा
सुंदर गाया, दिया वाह वाह, तूने, ऐसा गाया इनाम भी मिल जाए तो भी कम, जो दिया भाव से गाया। तूने, चले जाएंगे जहाँ से हम, चले जाएंगे जहाँ से हम, तू प्यार का सागर है, तू ज्ञान का सागर है। बोलिए सद्गुरु भगवान की जय, संत भगवान की जय, भक्त भगवान की जय, साहेब बंदगी साहेब बंदगी। पाहन फोरी गंग यक निकली, चहुं दिश पानी पानी, तही बानी दोई पर्वत बूढ़ी दरिया लहर समानी। ज्ञान की गंगा जब प्रवाहित होती है तो मोह और अभिमान के दोनों पहाड़ डूब जाते हैं। न मोह रह जाता है न अभिमान रह जाता है, ममता समाप्त हो जाती है।